ट्रीटमेंट ऑफ कास्ट्रोक और कफ की बात करेंगे तो इसमें पेया जो है एक मेडिकेटेड ग्रूअल या सूप है जो कि एक सीरियल बेस्ड रहता है। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होने की वजह से डायबिटिक फ्रेंडली है, गट फ्रेंडली है, ग्लोइंग स्किन के लिए अच्छा है एंड वेट लॉस के लिए अच्छा है। इसकी प्रिपरेशन नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे।